जमाई आने पर क्या पढ़ना चाहिए? क्या ये बात साबित है कि जमाई आने पर ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम पढ़ना चाहिए? मोहम्मद हमज़ा यूपी से। मेरे इल्म में ऐसी रिवायत नहीं है कि जमाई आने पर ला हौला वला कुव्वत पढ़ना चाहिए। हो सकता है हो किसी साहिब इल्म की नज़र में हदीस गुजरी हो तो मुझे इत्तला करें, लेकिन ये कि मेरे इल्म में ऐसी रिवायत नहीं है। बाकी ये कि हदीस में जमाई शैतान की तरफ से और शैतान को भगाने के लिए ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह साबित है। तो अगर कोई इस नीयत से पढ़ ले, सुन्नत ना समझे, इस नीयत से पढ़ ले कि भाई शैतान को भगाना चाहता हूँ, तो भी कोई हरज नहीं है।